Hello everyone, welcome to Amar Sir's English classes. Today we are going to read the poem A Boy's Song. So without further delay, let's get started. So A Boy's Song is a poem composed by Wilfred Wilson Gibson. Now Wilfred Wilson Gibson was born in the year 1878 and he died in the year 1962. The major focus of this poem is on freedom. Freedom, Swatantrata. इस कविता में कवि विल्फ्रेड विल्सन गिब्सन इस बात पर प्रकाश डालते हैं कि सबसे बड़ा उपहार जो हम मानवों को मिला है वह है स्वतंत्रता, और वही स्वतंत्रता जो है वो पक्षियों के लिए भी उतनी ही उपयोगी है जितनी कि मनुष्यों के लिए। चलिए शुरू करते हैं इस कविता को, क्या कवि यहाँ कहना चाहते हैं। ए बॉयज सॉन्ग इज ए पोएम विच क्लियरली स्टेट्स दैट ए बॉय, एक बालक का गीत। बिकॉज आई सेट नो स्नेर, क्योंकि मैंने, आई स्टैंड्स फॉर पोएट और वी कैन से विल्फ्रेड विल्सन गिब्सन। सेट नो स्नेर, नो स्नेर मीन्स नेट, हिंदी में जाल, क्योंकि मैंने कोई जाल नहीं बिछा रखा है या फैला रखा है। बट लीव देम फ्लाइंग फ्री, किंतु देम इज यूज फॉर द बर्ड्स, लीव देम मुक्त, उन पक्षियों को छोड़ रखा है उड़ान भरने के लिए। All the birds of the air belong to me, कि सभी पक्षी जो हवा में विचरण कर रहे हैं, belong संबंधित होना, तो यहां कवि उन सभी पक्षियों को अपना बता रहे हैं कि वह सभी पक्षी मेरे अपने हैं। To me, me is used here for the poet. So in this stanza, the poet clearly states that because he has not set any net, so those birds which are flying in the air can freely fly in the sky. And this is applied to all the birds, wherever they are. कवि का आशय है कि जितने भी पक्षी हैं वो स्वतंत्र रूप से अपनी उड़ान भर सकते हैं, उनकी उड़ान में किसी प्रकार की कोई बाधा यहाँ कवि के द्वारा नहीं रखी गई है, नहीं उन्होंने किसी प्रकार का कोई जाल बिछा रखा है। इन द नेक्स्ट स्टेंजा विल सी फ्रॉम द ब्लू टिट ऑन द स्लो। नाउ ब्लू टिट इज ए स्मॉल कॉमन बर्ड ऑन द स्लो। नाउ व्हाट इज स्लो? स्लो इज ए स्मॉल ब्लूइश ब्लैक वाइल्ड प्लम्प। सो इट्स अ वाइल्ड प्लम्प, इन हिंदी आलू बुखारा। टू द ईगल ऑन द हाइट, एक ब्लू टीट पक्षी जो कि एक आलू बुखारे के पौधे में कहीं ना कहीं बैठा हुआ है। उस ब्लू टीट पक्षी से लेकर के ऊंचाई पर ऊंचे आसमान में उड़ान भरने वाले ईगल तक, ईगल बाज एक पक्षी होता है जो बहुत ऊंचाई पर उड़ान भरता है, तो एक साधारण से छोटे से पक्षी ब्लू टिट से लेकर के ऊंची उड़ान भरने वाला बाज पक्षी जो है वो सभी अनकेज्ड दे कम एंड गो, अनकेज्ड बिना किसी बंधन के, बिना किसी पिंजरे के, अनकेज्ड विदाउट केज यानी बिना किसी बंधन के, दे कम एंड गो। नाउ दे इज यूज हियर फॉर द बर्ड्स ब्लू टिट एंड द ईगल। फ्रॉम ब्लू टिट टू द ईगल मीन ऑल द बर्ड्स आर देयर, बट टू बर्ड्स आर स्पेशली डिफाइंड हियर। सो अनकेज दे कम एंड गो, सो दीज बर्ड्स व्हाट दे कैन डू, दे कैन कम एंड गो, आसानी से वो आ सकते हैं और जा सकते हैं। फॉर माई डिलाइट, उनके इस आने जाने के क्रम से हवा में उड़ान भरना, पुनः धरती पर स्वतंत्र उड़ान भरते देख बहुत बहुत खुशी की अनुभूति होती है।
So for my delight, so my is used here for the poet, and delight means happiness. So poet is clearly stating in this stanza that from a small bird to a big bird, that is eagle, he want to say that all those birds can come freely to him and they may go. He is not going to cage any of the bird. The last stanza, and so the sunward way. And so the sunward way, sunward means towards sun, Surya ki or. I soar on the eagle's wing. Now poet is very clearly stating this, that he has a great love for the birds. And especially when an eagle is flying at its height. एक ईगल पक्षी जो है वो बहुत ऊंचाई पर उड़ान भरता है, ऐसा प्रतीत होता है जैसे मानो वो सूर्य की ओर बहुत नजदीक जाता हो। तो यहाँ कवि इस बात को बड़े सहज शब्दों में कह रहे हैं कि आई सोर, आई यहाँ पर पोएट के लिए यूज हुआ है, सोर ऑन द ईगल्स विंग्स। हियर सोर वर्ड इज टू राइज एंड फ्लाई हाई, यानी जमीन से उठना और ऊंची उड़ान भरना। तो उस ईगल के, उस बाज के पंखों पर जैसे मानो वो स्वयं सवार हैं और वो सूर्य की ओर जाते हों, ऐसा उनको महसूस होता है। इट इज हिज बिलीव, इट इज हिज फीलिंग दैट वेन एवर एन ईगल फ्लाइज इन द स्काई टॉप एट टॉप हाइट, पोएट फील्स दैट ही हिमसेल्फ इज फ्लाइंग ऑन दोज विंग्स। And in my heart all day, कभी कह रहे हैं कि और उनके हृदय में, कवि के हृदय में, my is used for the poet, heart हृदय, all day पूर्ण दिन, the blue tit sings, blue tit पक्षी है, it has a very sweet chirping, so that sweet chirping यानी कि उसकी जो चहचहाट है, जो उसका संगीत है, जो उनके हृदय में इस प्रकार बस गया है, जो उस पक्षी के न होने पर भी, यानी उसके समीप न होने पर भी उनके हृदय में निवास करने लगा है, एंड ही फील्स दैट दैट सॉन्ग इज इन हिज हार्ट एंड ही ऑलवेज फील द मेलोडी ऑफ दैट सॉन्ग। सो हियर वी कम टू एन एंड ऑफ दिस पोएम। अगेन आई वुड लाइक टू रिकैपिटुलेट, इन दिस पोएम पोएट हैज स्ट्रांगली फोकस्ड ऑन द विशियस गिफ्ट ऑफ नेचर दैट इज फ्रीडम, एंड ही वॉन्ट to say this that freedom is the essential right not only of human but of birds also, mean they also require freedom, there should not be any obstacle in their path, should not be any hunting or capturing of these birds, so they also have a right to live and to make this entire nature beautiful. There is a great role of these birds also, without them the nature's beauty is not going to be that beautiful, so they are also the major contributors. So at the end, if you have not yet subscribed my channel, kindly subscribe my channel. Till then, goodbye, see you, Jai Hind, Jai Bharat.